पापा, वो इंसान जिन्होंने बचपन में मिट्टी के घर में रहते हुए भी अपने सपनों को आसमान पर टांग दिया, जिनकी आंखों में भूख से ज्यादा जिद थी किताबें पढ़ने की, जिन्होंने स्कूल तक की पगडंडी नंगे पांव नापी थी, लेकिन हौसले हमेशा चमड़े के जूते जैसे मजबूत थे, जिनकी माँ कहती थी कि बेटा तू मेरा सहारा बनेगा, और वो वाकई उस सहारे को उम्र भर निभाते गए। जो सुबह सूरज के साथ खेतों में हल चलाते थे और रात को डिबरी के नीचे पढ़ाई करते थे, जिनका नाम कभी किसी अखबार में नहीं छपा, लेकिन उन्होंने हर दिन अपने संघर्षों से इतिहास रचा। जो एक साइकिल पर 10 किलोमीटर दूर नौकरी करने जाते थे ताकि घर में चूल्हा जले, जिन्होंने अपने पिता की बीमारी में खुद दवा बन गए, जो दूसरों की मदद करके ही सुकून पाते थे, जो अपने गांव के पहले ऐसे बेटे बने जिन्होंने शहर जाकर अपनी मेहनत से नौकरी पाई, जिन्होंने शादी के बाद अपनी पत्नी से वादा किया कि तुझे कभी कमी महसूस नहीं होने दूंगा, और उस वादे को जिंदगी की आखिरी सांस तक निभाया, जो बच्चों की छोटी छोटी जरूरतों को खुद से बड़ा समझते थे, जो पापा बनने के बाद खुद को पूरी तरह भूल गए, जो रात भर खांसते रहे लेकिन हमें सोने दिया, जो सुबह उठते ही सबसे पहले हमारे जूते पॉलिश करते थे, जिन्होंने अपनी पुरानी साइकिल को इतने सालों तक चलाया कि उसकी हर चेन और पहिए में परिवार की कहानी बस गई, जो बर्फी सिर्फ एक पीस खाते थे ताकि बाकी हम खा सके, जो बारिश में खुद भीगते थे लेकिन हमारे ऊपर छतरी पकड़े रखते थे, जो त्योहारों पर नए कपड़े हमें पहनाते थे और खुद पुराना कुर्ता धोकर प्रेस कर लेते थे, जिन्होंने कभी ये नहीं बताया कि उन्हें पीठ में दर्द है क्योंकि हमें स्कूल छोड़ना था, जिन्होंने हर महीने की तनख्वाह से पहले हमारे स्कूल की फीस रखी और बाद में राशन का सोचा, जिन्होंने अपनी घड़ी गिरवी रख दी ताकि हम स्कूल ट्रिप जा सके, जिन्होंने खुद भूखे रहकर हमें दूध पिलाया, जो हर सुबह सबसे पहले उठते और आखिरी में सोते, जिन्होंने अपनी सारी पसंदीदा चीजें छोड़ दी ताकि हमारे पास चुनाव करने की आजादी रहे, जिन्होंने हमें चलना सिखाया और जब हम गिरे तो बिना कुछ कहे उठाया, जिन्होंने होमवर्क नहीं आने पर हमें डांटा नहीं बल्कि खुद बैठकर समझाया, जो स्कूल में माता पिता मीटिंग में चुप रहते थे लेकिन बाहर आकर कहते तू तो मेरा हीरो है, जो कभी भी अपने थकान का जिक्र नहीं करते थे, जिन्होंने कभी कोई सपना खुलकर नहीं देखा लेकिन हमारे हर सपने के पीछे दीवार बनकर खड़े हो गए, जो बारिश के दिनों में खुद छप्पर की मरम्मत करते थे लेकिन कहते बस थोड़ा सा टपक रहा है, जो हर गलती पर मुस्कुरा कर कहते सीख गया ना अब ठीक है, जो जब पहली बार हमें बाहर पढ़ने भेजा तो आंगन के कोने में रोते रहे लेकिन हमें विदा करते वक्त आंखों में नमी छुपा ली, जो अपनी आखिरी जमा पूंजी से हमारी किताबें खरीद लाए, जिन्होंने एक बार अपने पुराने जूते में कागज डालकर पहना ताकि कोई देख न सके कि जूते फटे हैं, जिन्होंने हमारे दोस्त की बर्थडे पार्टी के लिए पैसे उधार लिए ताकि हम खाली हाथ न जाए, जो हमेशा खुद को आखिरी में रखते थे, जो गांव में दूसरों के बच्चों को भी पढ़ाते थे, जिन्होंने कभी किसी से बदले की भावना नहीं रखी, जिन्होंने हमेशा कहा बेटा मेहनत करने वालों की हार नहीं होती, जो स्कूल में माता पिता मीटिंग में चुप रहते थे लेकिन बाहर आकर कहते तू तो मेरा हीरो है, जो कभी भी अपने थकान का जिक्र नहीं करते थे, जो कभी कोई सपना खुलकर नहीं देखा लेकिन हमारे हर सपने के पीछे दीवार बनकर खड़े हो गए, जो बारिश के दिनों में खुद छप्पर की मरम्मत करते थे लेकिन कहते बस थोड़ा सा टपक रहा है, जो हर गलती पर मुस्कुराकर कहते सीख गया ना अब ठीक है, जो जब पहली बार हमें बाहर पढ़ने भेजा तो आंगन के कोने में रोते रहे लेकिन हमें विदा करते वक्त आंखों में नमी छुपा ली, जो अपनी आखिरी जमा पूंजी से हमारी किताबें खरीद लाए, जिन्होंने एक बार अपने पुराने जूते में कागज डालकर पहना ताकि कोई देख न सके कि जूते फटे हैं, जिन्होंने हमारे दोस्त की बर्थडे पार्टी के लिए पैसे उधार लिए ताकि हम खाली हाथ न जाएं, जो हमेशा खुद को आखिरी में रखते थे, जो गांव में दूसरों के बच्चों को भी पढ़ाते थे, जिन्होंने कभी किसी से बदले की भावना नहीं रखी, जिन्होंने हमेशा कहा बेटा मेहनत करने वालों की हार नहीं होती, जो हमारी हर नाकामी पर कहते कोई बात नहीं अगली बार, जिन्होंने कभी हमारे खिलाफ एक शब्द नहीं सुना, जो हर होली पर खुद रंग लगाते थे लेकिन कभी कोई फोटो नहीं खिंचवाते थे, जो हर दिवाली पर अपने हाथों से दिए सजाते थे लेकिन खुद की थकान का जिक्र तक नहीं करते थे, जो हमें थाम कर रखते थे जब पूरी दुनिया हमें गिराने पर तुली थी, जिन्होंने हर बार हमारे बुखार पर रात भर पैर दबाए, जो हमारे रिजल्ट के दिन मंदिर जाकर दिया जलाते थे, जिन्होंने कभी अपनी फोटो दीवार पर नहीं टांगी लेकिन हमारे सर्टिफिकेट को फ्रेम करवा दिया, जिन्होंने हमसे कभी आई लव यू नहीं कहा लेकिन हर काम में उस प्यार की झलक दिखाई, जिन्होंने कभी भी हमारे सवालों को टाला नहीं, जो हमारे गुस्से पर भी शांत रहते थे, जो अपनी साइकिल हमें देकर पैदल चलते थे, जो हमारी चोट पर पूंछ मारते थे तो सच में दर्द चला जाता था,
जो हर सुबह अखबार पढ़ते वक्त भी हमें पहले हमारे पेज निकाल कर देते थे, जो हर बार ये कहते थे कि तू आगे बढ़, जो अपने आंसुओं को मुस्कान में छुपा लेते थे, जिन्होंने हमें दुनिया की हर बुरी चीज से बचाया, जो भगवान में नहीं हमारे भविष्य में विश्वास रखते थे, जो हर बार सिर्फ हमारे लिए जीते रहे, जो अब बूढ़े हो चुके हैं, जिनकी पीठ झुक गई है लेकिन प्यार नहीं, जिनकी आवाज धीमी हो गई है लेकिन दुआएं तेज, जो अब भी कहते हैं कुछ चाहिए तो बता देना बेटा, जो अब ज्यादा नहीं बोलते लेकिन हमारी हर बात सुनते हैं, जिनकी आंखों में आज भी वो वही सपना है जो उन्होंने हमारे लिए देखा था, जो हर रोज बस ये चाहते हैं कि हम खुश रहें, जो हर अलमारी, हर दीवार, हर किताब में अपनी मौजूदगी छोड़ गए हैं, जो अब शायद कभी ऊंची आवाज में नहीं बोल पाएंगे लेकिन इनकी चुप्पी अब भी बहुत कुछ कहती है, जो अब हमारे साथ बैठते हैं और पुराने किस्से सुनाते हैं, जो धीरे धीरे खामोश होते जा रहे हैं लेकिन उनकी हर चुप्पी में एक पूरी किताब छुपी होती है, जो कभी चले जाएंगे एक दिन और तब ये घर, ये दीवारें, ये गली, ये आंगन सब कुछ सुना हो जाएगा और हम ढूंढते रहेंगे